अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान अकरम, माहिर ग़िज़ाइयात। आज मैं आपको बताऊंगा कि हम फूड मेडिसिन कैसे तैयार कर सकते हैं घर में। और जो मेडिसिन बताने जा रहा हूं ये क्रोनिकल लंग्स इन्फेक्शन के लिए, यानी कि दायमी खांसी के लिए, और अगर फेफड़ों के अंदर कोई इन्फेक्शन है तो वो उसको ख़त्म करेगी और खांसी को आराम देगी। सबसे पहले हमने प्याली के अंदर एक प्याज का एक्सट्रैक्ट लिया। हमने प्याज को हमने कश करके इसको कश कर ले और फिर इसका पानी निकाल ले किसी मलमल के कपड़े के साथ। और ये हमने जिंजर वाटर लिया है। जिंजर वाटर भी अपने इसी तरह लेना है। जिंजर को कश कर लें, उसका पानी मलमल के कपड़े से निकाल लें, और साथ में ये हनी शहद है। ठीक है, अब इन तीनों चीज़ों को जब मिक्स करेंगे तो ये एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की फूड मेडिसिन तैयार होगी, जो कि एंटी बैक्टीरियल भी है, एंटी फंगल भी है, और इसमें और भी बहुत सारी खूबियाँ, एंटीऑक्सीडेंट भी है। और ये आपकी खांसी जो मरीज़ हैं, जो पेशेंट हैं जो कि लंग्स इन्फेक्शन में हैं, ठीक है, और पुरानी खांसी ये ख़त्म नहीं हो रही, तो उनके लिए बहुत बेनिफिट रखती है ये जो फूड मेडिसिन मैं अभी तैयार करने जा रहा हूँ। तो इस तरह करना है कि आप अपनी मर्ज़ी से डोज़ को तैयार कर सकते हैं, ज़्यादा या कम अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं तैयार। सबसे पहले ये खाली प्याली लीजिए। इसके अंदर में देखें ये प्याज है, इसका मैंने बहुत कश किया हुआ प्याज 1 चम्मच ये लेंगे। ठीक है जी, 1 चम्मच हमने ये लिए। 1 चम्मच एक्सट्रैक्ट किया हुआ जिंजर वाटर या जिंजर एक्सट्रैक्ट, जिंजर का रख, अदरक का रख इसको कहते हैं। ठीक है, इसको मिक्स किया आपने, और साथ में आपने ऐसा करना है कि हनी 1 चम्मच आपने हनी का भी इसके अंदर डाल देना है। ये पूरे 1 दिन की डोज़ तैयार हो जाती है इससे। 1 चम्मच हमने लिया है। आपने ऐसे करना है, 1 सुबह चम्मच इसका खाना है, 1 दोपहर को और 1 शाम को। ठीक है, खाने के बाद, खाने से पहले, ये आपकी मर्ज़ी होगी। और साथ में पानी का इस्तेमाल लाजमी करें। पानी हल्का सा ताज़ा पानी हो वो ज़्यादा बेहतर है। ठीक है, और हल्का सा अगर बिल्कुल स्लो सा नीम गर्म पानी हो वो भी बहुत अच्छा है इसके लिए। तो ये आप डोज़ जो खुराक है इसकी अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा तैयार कर सकते हैं। मैंने 1 दिन की खुराक को तैयार किया है, 1 दिन की डोज़ को तैयार किया है। अगर आप लोगों को ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स दीजिए और अपने क्वेश्चंस पूछें। और आप क्वेश्चंस करेंगे तो मैं उसका आंसर दूंगा। और बहुत बहुत ख्याल रखिएगा अपना। स्पेशली रेमेडी मैंने सर्च की और बनाई है, और उन लोगों के लिए जिनको खांसी बहुत रहती है और आराम नहीं आता, मेडिसिन ले रहे हैं, अगर वो अपनी मेडिसिन ले रहे हैं वो भी साथ जारी रखें, और साथ में ये फूड मेडिसिन भी इस्तेमाल करना शुरू कर दें, और इंशाल्लाह ताला वो मेडिसिन ख़त्म होती जाएंगी और इससे बहुत फ़ायदा होगा जो मैंने फूड मेडिसिन अभी आपको बताएंगे। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और लाजमी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। खुदा हाफिज़।